मुझे ये लंगड़े वाला व्हील चेयर नहीं चाहिए, मुझे ये इतना बड़ा चप्पल भी नहीं चाहिए, मुझे ये बच्चा वाला गाड़ी भी नहीं चाहिए, बल्कि मुझे तो ये लकड़ी की काठी वाला घोड़ा चाहिए और अब मैं इसी पे बैठकर कल्टी मार लेता हूँ। मुझे ये लंगड़े वाला गाड़ी नहीं चाहिए और मुझे ये इतना बड़ा गधे का चप्पल भी नहीं चाहिए, मुझे तो बच्चे को रखने वाला गाड़ी चाहिए और अब मैं यहीं पर बच्चा पैदा कर लेती हूँ और अब इसे रखकर भाग जाती हूँ। मुझे ये लंगड़े वाला गाड़ी नहीं चाहिए, मुझे तो ये बड़ा सा गधा वाला चप्पल चाहिए और अब मैं इसे पहनकर भाग जाता हूँ। चल काजल, अब तू ये व्हील चेयर ले ले। नहीं, मुझे नहीं चाहिए। ऐसे कैसे नहीं लेगी, ये ले। अब तू भी बन गई ना लंगड़ी, और अब जल्दी से बैठकर यहाँ से भाग जाते हैं। मैं श्री राम हूँ। जो भी मेरे इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेगा, मैं उनका घर खुशियों से भर दूंगा।